नमस्कार दर्शक बंधु चलतु नजर पकाइबा आज सकाळर केतोटी गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे सेथिपाई भिडियोटी को शेष पर्यंत देखा मोर अनुरोध। भिडियोटी भल लगिले भिडियोटी को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करी कमेंट माध्यम रे जणांतु आपण माने आम भिडियो केउ जिल्लारू देखुचंती। चलतु आज सकाळर खबर उपरे नजर पकाइबा। आजिर खबर राशन कार्ड हिताधिकारी जोगाण मंत्री बड़ सूचना। आज E-KYC जांच करिबार शेष तारीख बोली मंत्री कहिसंती। जो माने आज E-KYC न करिबे 3 मास कार्ड सस्पेंड हेबो। 3 मास भितरे E-KYC कले कार्ड पुनर्सचल नचेत कटिजिबो। एजाबत 20,58,000 E-KYC करी नाहंती बोली जोगाण मंत्री कहिसंती। परवर्ती खबर सक्रिय रही राज्य में लघुचाप यार प्रभाव में बादल फटा वर्षा परी मयूरभंज में 300 मिलीमीटर अधिक ढाली वर्षा। आज भी उत्तर ओडिशा रे छेचुची प्रबल वर्षा। आगामी 24 घंटा मयूरभंज केउंझर संबलपुर सुंदरगढ़ कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट रे अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क करा जायछि। 2 जुलाई सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा को प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी होइछि। 3 जुलाई रे मयूरभंज और केउंझर रे अति प्रबल वर्षार चेतावनी दि जाइछि। अन्य जिला येलो वार्निंग जारी होइछि। समुद्र अशांत थिबारु मत्स्यजीवी को समुद्र न जिबाकु सतर्क करा जाइछि। परवर्ती खबर कृषकों को पर्याप्त बजार सुविधा सह उत्पादनर उचित मूल्य प्रदान बलका शस्यर सुरक्षा आमर प्राथमिकता। उपमुख्यमंत्री कहिसंती शीतल भंडारर भित्तिभूमि सुदृढ़ीकरण उपरे एक बैठक उपमुख्यमंत्री श्री कनक वर्धन सिंहदेव अध्यक्षतार अनुष्ठित होइतिला। एही परिप्रेक्षी रे राज्य रे शीतल भंडार निर्माण पई एक कंपनी तरफरु प्रस्ताव मध्य उपस्थापन होइतिला। परवर्ती खबर राज्य में संभाव्य बन्या स्थितिर समीक्षा करिसेंती राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी। समीक्षा परे प्रतिक्रिया रे राज्य में बन्या परिस्थिति संपूर्ण नियंत्रणाधीन रहिथिबा मंत्री कहिसेंती। अन्य पक्षे सुवर्णरेखा जलस्तर बढ़ुची हेले बुढ़ा बलंग और जलकारे जलस्तर कमुथिबा मंत्री प्रकाश करिसेंती। एपरिकी बस्ता बालियापाड़ पौरांचल रेमुणा सदर भोगराई जलेश्वर रे मध्य पानी पशिछि। एनेई आगामी 7 दिन जाए लोकंकु मागणा खाद्य जोगाई देबाकू जिलापालंकु निर्देश दिया जाइछि। परवर्ती खबर भारत सरकार परमाणु शक्ति क्षेत्र खोलिबाकू प्रस्तुत हेउछंती। एथिपाई 2टी मुख्य आईन रे परिवर्तन करा जाई पारे। एही परिवर्तन गुड़िक निवेशकों चिंता को दूर करिबो एवं भारतर परमाणु शक्ति क्षेत्र को आगकू बढ़ाइबो। सरकार परमाणु जनित क्षतिर नागरिक दायित्व आईन 2010 बा CL NDA एवं परमाणु शक्ति आईन 1962 संशोधन करिबे। एही संशोधन गुड़िक विदेशी कंपनी गुड़िक भारत में परमाणु शक्ति प्रकल्प रे निवेश करने सहज करिबो। एहा सहित घरोई कंपनी गुड़िक मध्य परमाणु शक्ति उत्पादन रे सामिल होई पारिबो। परवर्ती खबर स्वाधीनता परे भारतर आगामी एवं अष्टम जनगणनार प्रथम पर्याय 1 एप्रिल 2026 रु आरंभ हेबो। जेउथिरे सारा देशर परिवार गणना कराजिबो। एनेई सूचना देइछंती भारतर रेजिस्ट्रार जेनेराल। परवर्ती खबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जुलाई 2 रु 5टी देश गस्तरे जिबे। प्रधानमंत्री गस्त घानारू आरंभ हेबो। तेबे मोदी दीर्घ 30 वर्ष परे जने भारतीय प्रधानमंत्री भावे घाना ग्रस्त करिबे। एही समय प्रधानमंत्री घानार राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री को भेटिबे। घानार संसद को संबोधित करिबे। एहा व्यतीत प्रधानमंत्री घानारे भारतीय संप्रदाय को मध्य संबोधित करिबे। परवर्ती खबर तेलंगाना रे बीजेपी को बड़ झटका लगी। गोसा महलर विधायक टी राजा सिंह बीजेपी रु इस्तीफा देइछंती। कहा जाउछि जे टी राजा सिंह तेलंगाना बीजेपी अध्यक्ष पदवी पई निर्वाचन लढ़िबा को चाहुथिले। से निजर इस्तीफा पत्र तेलंगाना बीजेपी अध्यक्ष जी किसान रेड्डी को पठाइछंती। टी राजा सिंह चिंता एवं निराश हेबार कारण दर्शाई दलर प्राथमिक सदस्यतारू इस्तीफा देइछंती। परवर्ती खबर सिमिलीपाल बंद पर्यटकों बंद है सिमिलीपाल अभयारण्य। आउ देखि पारिबेनी बाघ भालू की वन्य जंतु। एने सूचना देइछंती सिमिलीपाल क्षेत्र निर्देशक। जेहेतु एबे वर्षा सीजन चली एमितिरे एबे गोटे परे गोटे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होउछि। तेणु वर्षा और मौसुमी को नजर रे रखी एही निष्पत्ति निया जाइछि।
ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଆମେରିକା ଇରାନର ପରମାଣୁ ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ ଉପରେ କରିଥିବା ବଙ୍କର ବଷ୍ଟର ବୋମା ଆକ୍ରମଣ ପରେ ଭାରତ ନିଜର ପ୍ରତିରକ୍ଷା ଶକ୍ତିକୁ ଆହୁରି ମଜବୁତ କରିବା ପାଇଁ ବଙ୍କର ବଷ୍ଟର ମିସାଇଲ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟକୁ ତ୍ୱରାନ୍ୱିତ କରିଛି। ଇଣ୍ଡିଆ ଟୁଡେରେ ପ୍ରକାଶିତ ଏକ ରିପୋର୍ଟ ଅନୁଯାୟୀ ଡିଫେନ୍ସ ରିସର୍ଚ୍ଚ ଆଣ୍ଡ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ ବା DRDO ଅଗ୍ନି ଭି ମିସାଇଲର ଏକ ନୂଆ ପାରମ୍ପରିକ ବା ଅଣ ପରମାଣୁ ଭାରିଆଣ୍ଟ ବିକଶିତ କରୁଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ରବି ଧାନ କିଣାକୁ ନେଇ ଖାଦ୍ୟ ଯୋଗାଣ ମନ୍ତ୍ରୀ କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ପାତ୍ର ସୋମବାର ଏକ ବଡ଼ ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି। ଧାନ କିଣା ଅବଧି ସରିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତ ଟୋକନରୁ ସରକାର ଧାନ କିଣିବେ ବୋଲି ମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟପକ୍ଷେ ଧାନ ବିକିବାକୁ ଥିବା ଚାଷୀଙ୍କୁ ଆଖି ସ୍କାନ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆଜି ଆଖି ସ୍କାନ୍ କରିଥିଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଧାନ କିଣି ହେବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସରକାର 19 ଲକ୍ଷ ମେଟ୍ରିକ ଟନ୍ ରବି ଧାନ କିଣି ସାରିଲେଣି। ଗତ ବର୍ଷ 12 ଲକ୍ଷ ମେଟ୍ରିକ ଟନ୍ କିଣା ଯାଇଥିଲା। ଚଳିତ ବର୍ଷ ଅଧିକ କିଣା ଗଲାଣି। ତଥାପି ସମସ୍ତଙ୍କ ଧାନ କିଣାଯିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ବା ଭାଜପାରେ 4ଟି ରାଜ୍ୟରେ ରାଜ୍ୟ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ପଦ ପାଇଁ ନାମାଙ୍କନ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡ, ହିମାଚଳ ପ୍ରଦେଶ, ତେଲେଙ୍ଗାନା ଏବଂ ଆନ୍ଧ୍ରପ୍ରଦେଶରେ ନେତାମାନେ ନାମାଙ୍କନ ପତ୍ର ନେଇଛନ୍ତି। ଉତ୍ତରାଖଣ୍ଡରେ ରାଜ୍ୟସଭା MP ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନର ସଭାପତି ମହେନ୍ଦ୍ର ଭଟ୍ଟ ପୁଣି ଥରେ ରାଜ୍ୟ ସଭାପତି ପାଇଁ ନାମାଙ୍କନ ପତ୍ର ନେଇଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର PPF ଠୁ ସୁକନ୍ୟା ସମୃଦ୍ଧି ଯୋଜନା ଯାଏଁ ସ୍ମଲ ସେଭିଂ ସ୍କିମ୍ର ସୁଧାରକୁ ନେଇ ସରକାରଙ୍କ ବଡ଼ ଘୋଷଣା। ପ୍ରକୃତରେ ସରକାର 1 ଜୁଲାଇରୁ ଆରମ୍ଭ ହେଉଥିବା ଦ୍ୱିତୀୟ ତ୍ରୈମାସିକ ଜୁଲାଇ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ପାଇଁ PPF ସମେତ କ୍ଷୁଦ୍ର ସଞ୍ଚୟ ଯୋଜନାର ସୁଧ ହାରରେ କୌଣସି ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିନାହାନ୍ତି। ଏହାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଚଳିତ ଆର୍ଥିକ ବର୍ଷ 2025-26ର ଦ୍ୱିତୀୟ ତ୍ରୈମାସିକରେ ବର୍ତ୍ତମାନର ସୁଧ ହାର ସମାନ ରହିବ। ଅର୍ଥ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ଦ୍ୱାରା ଜାରି ବିଜ୍ଞପ୍ତିରେ ଏହି ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା ଓ ଜଳକା ନଦୀରେ ପୁଣି ବନ୍ୟା। ଉତ୍ତର ବାଲେଶ୍ୱର ଜଳବନ୍ଦୀ ସପ୍ତାହ ଭିତରେ 2 ଥର ବନ୍ୟା। ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା ଓ ଜଳକା ନଦୀରେ ବନ୍ୟା ଆସିବାରୁ ବାଲେଶ୍ୱର ମୟୂରଭଞ୍ଜର ଅନେକ ଗାଁ ଜଳବନ୍ଦୀ। ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା ଜଳକା ନଦୀରେ ବନ୍ୟା ଆସିବାରୁ ବସ୍ତା, ବାଲିଆପାଳ ଓ ଭୋଗରାଇରେ ବହୁ ଗାଁରେ ପଶିଛି ପାଣି। ଉପରମୁଣ୍ଡ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବାରୁ ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା ସହ ବୁଢ଼ାବଳଙ୍ଗରେ ବନ୍ୟା ଆସିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଜୁଲାଇ 1 ତାରିଖରୁ ପୁରୁଣା ଡିଜେଲ ଏବଂ ପେଟ୍ରୋଲ ଯାନ ଉପରେ କଠୋରତା ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି। ଏବେ 10 ବର୍ଷରୁ ପୁରୁଣା ଡିଜେଲ ଯାନ ଏବଂ 15 ବର୍ଷରୁ ପୁରୁଣା ପେଟ୍ରୋଲ ଯାନଗୁଡ଼ିକୁ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ତେଲ ମିଳିବ ନାହିଁ। ଅର୍ଥାତ୍ ଏବେ ଏପରି ଯାନଗୁଡ଼ିକ ରାସ୍ତାରେ ଚାଲିବ ନାହିଁ କିମ୍ବା ଟାଙ୍କିରେ ତେଲ ଭର୍ତ୍ତି କରିପାରିବ ନାହିଁ। ସରକାର ଜୁନ୍ 17 ତାରିଖରେ ଏହି ନିୟମ ଲାଗୁ କରିବା ପାଇଁ ଏକ ମାନକ କାର୍ଯ୍ୟ ପ୍ରକ୍ରିୟା ବା SOP ମଧ୍ୟ ଜାରି କରିଛନ୍ତି। ସରକାର କହିଛନ୍ତି ଯେ ବର୍ଦ୍ଧିତ ପ୍ରଦୂଷଣକୁ ହ୍ରାସ କରିବା ପାଇଁ ଏହି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନିଆଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଅଘଟଣ ପରେ ଆଲର୍ଟ 24 ଘଣ୍ଟିଆ ଆକ୍ସନ ମୋଡରେ ନୂଆ ଟିମ୍। ଶ୍ରଦ୍ଧାବାଲିରୁ ହଟିଲା ସବୁ ଅବରୋଧ। ଗୁଣ୍ଡିଚା ମନ୍ଦିରରେ ଦର୍ଶନ ଓ ଅଭଡ଼ା ସେବନ ପାଇଁ ବ୍ୟାପକ ବନ୍ଦୋବସ୍ତ। ସକାଳୁ ରାତି ଯାଏ ସବୁ ଅଫିସରଙ୍କ ଘଣ୍ଟିକିଆ ପ୍ରହରା। କାଲି ଲାଗିଥିଲା ଭିଡ଼, ଆଜି ସବୁ ଶୃଙ୍ଖଳିତ। ଶ୍ରଦ୍ଧାବାଲିରେ ଠେଲାଫେଲା ପରେ ସୁରକ୍ଷା ଓ ଭିଡ଼ ନିୟନ୍ତ୍ରଣରେ ଆଉ କୌଣସି ପ୍ରକାର ତ୍ରୁଟି ବରଦାସ୍ତ କରିବା ମୁଡ୍ରେ ନାହାନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାର। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଆପଣ ବି ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାରେ ଆବେଦନ କରିଛନ୍ତି? ଜାଣନ୍ତୁ ବଡ଼ ଅପଡେଟ୍। ଏହିସବୁ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ଆସିବନି ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା। ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର ପ୍ରଥମ କିସ୍ତି ଓ ଦ୍ୱିତୀୟ କିସ୍ତି ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ଆସିଥିବା ବେଳେ କିଛି ଜଣ ଏବେ ବି ଅପେକ୍ଷା କରିଛନ୍ତି। ଟଙ୍କା କେବେ ଆସିବ ସେ ନେଇ ସେମାନେ ହତାଶ ମଧ୍ୟ ହୋଇଗଲେଣି। ଏହାରି ଭିତରେ ଏକ ବଡ଼ ଅପଡେଟ୍ ବାବଦରେ ସେମାନେ ବୋଧେ ଅବଗତ ହୋଇନାହାନ୍ତି। ସବୁ ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ବ୍ୟାଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା ଯିବ ବୋଲି ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବାରମ୍ବାର ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ବୁଧବାର ଉନ୍ନୟନ କମିଶନର ତଥା ଅତିରିକ୍ତ ମୁଖ୍ୟ ଶାସନ ସଚିବ ଅନୁ ଗର୍ଗଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ଲୋକସେବା ଭବନସ୍ଥିତ ସମ୍ମିଳନୀ କକ୍ଷରେ ସୁଭଦ୍ରା ସୋସାଇଟିର ଚତୁର୍ଥ ପରିଚାଳନା ପରିଷଦ ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଥିଲା। ଆସନ୍ତା ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଅର୍ଥାତ୍ ଅଗଷ୍ଟ 9 ତାରିଖରେ ସୁଭଦ୍ରା ତୃତୀୟ କିସ୍ତି ପ୍ରଦାନ ପ୍ରସ୍ତାବକୁ ଏଠି ବୈଠକରେ ଅନୁମୋଦନ କରାଯାଇଛି। ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରଥମ ଓ ଦ୍ୱିତୀୟ କିସ୍ତି ପାଇନାହାନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମାରେ ଏକାବେଳେ 3ଟି କିସ୍ତିର ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା ଅର୍ଥାତ୍ 15,000 ଟଙ୍କା ସିଧାସଳଖ ଖାତାକୁ ଆସିବ। ଏକାବେଳେ 3ଟି କିସ୍ତିର ଟଙ୍କା ପାଇବେ ହିତାଧିକାରୀ। ଏମିତି ସୁବିଧା ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟ ସରକାର।
परवर्ती खबर जम्मू और काश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा गुरुवार दिन एक गुरुत्वपूर्ण घोषणा करिसेंती। चलित वर्ष पहलगाम रे होइथिबा आतंकवादी आक्रमण पर चलित वर्षर अमरनाथ यात्रा पाई पंजीकरण रे 10.19% ह्रास घटिथिबा नै से घोषणा करिसेंती। परवर्ती खबर ईरान इस्राएल युद्ध विरति पर ईरानर सर्वोच्च नेता प्रथम थर पाई देशर जनसाधारण को संबोधित करिसेंती। तांको अभिभाषण रे से ईरानर जनसाधारण को विजय पाई अभिनंदन जणाइछंती। से एहा मध्य कहिसेंती जे ईरान जायोनिस्ट शत्रु को ध्वंस करिछि। परवर्ती खबर पूर्वरु सामयिक कर्मचारी मानकु कार्यरु अंतर कराजिबा बेले सेमानकु एककालीन 1.5 लाख टंका मिलुथिला। एही परिमाण को मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी 2.5 लाख टंका को वृद्धि करिसेंती। ए संक्रांतीय प्रस्ताव को मुख्यमंत्री अनुमोदन देइछंती। मुख्यमंत्री को निष्पत्ति अनुसार सामयिक कर्मचारी माने कार्यरु अंतर हेले सेमानकु एककालीन 2.5 लाख टंका मिलिबो। परवर्ती खबर जुलाई मास आरंभ हेबाकू जाउछि। एही समय मध्यरे विभिन्न राज्य रे बैंक गुड़िक 13 दिन पाई बंद रहिबो। आरबीआई रो नेगोशिएबल इंस्टॉलमेंट एक्ट अनुसार विभिन्न राज्य रे स्थानीय पर्व एवं धार्मिक पर्व को दृष्टि रखी बैंक गुड़िक बंद रहिबो। परवर्ती खबर प्रधानमंत्री आवास योजना पाई आवेदन आरंभ। राजीव गांधी हाउसिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड बेंगालुरु केंद्र सरकार को PMAY 2.0 अधीन रे घर बिना एवं प्लॉट बिना रहुतिबा परिवार को घर जोगाइबा पाई आवेदन फॉर्म प्रकाश करिछि। एथिपाई आपण सरकारी वेबसाइट विजिट करी आवेदन करि परिबे। योग्य हिताधिकारी माने केंद्र सरकार को सरकारी वेबसाइट pmay.urban.government.in माध्यम 15 जुलाई 2025 किंबा ता पूर्वर ऑनलाइन आवेदन फॉर्म पूरण करि परिबे। परवर्ती खबर जदि सिंधु नदीर पानी बंद करा जाए तेबे आमे समस्त 6टी नदी को कब्जा करिबु। युद्धरु मध्य पछकु हटिबु नाही। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी बा PPP मुख्य एवं पूर्वतन पाक वैदेशिक मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी एही धमकर उचित जवाब देइछि भारत। जलशक्ति मंत्री CR पाटिल गोटिए धाड़ी रे कहिसंती जे पानी कोनोसी स्थानरु जीव नाही। जहा कहिबाकू चाहो ता कहूथाओ। परवर्ती खबर आगकू छात्र संसद निर्वाचन आउ कैंपस रे छात्र छात्री को निज आड़कू आनिबाकू उद्यम आरंभ करिसंती बीजेपी बीजेडी। जरूरीकालीन परिस्थिति को विरोध करी सरकार पालिछंती संविधान हत्या दिवस। उच्चशिक्षा विभाग पक्षरु कॉलेज और विश्वविद्यालय रे एहाको पालन करा जाइछि। शोभायात्रा बाहरिछि। प्रबंध और क्विज प्रतियोगिता होइछि। संविधान हत्या दिवस कार्यक्रम भुवनेश्वर रे आयोजित करिछि उच्चशिक्षा विभाग। तत्कालीन कांग्रेस सरकार उपरे खूब बर्षिछंती बीजेपी नेता और मंत्री। परवर्ती खबर भी पॉलिसी 2021 संशोधन पाई राज्य सरकार तत्परता। आसीबो EV पॉलिसी 2.0 परिवहन और शक्ति विभागर मिलित कर्मशाला। 2036 सुधा 50% जान को BEV करबा लक्ष्य रखा जाइछि। 2021 रे EV बिक्री थिला 1.16% किंतु जून 2025 सुधा 8.71% बिक्री होइथिबा सूचना मिलिछि। परवर्ती खबर रथयात्रा पाई जारी हैला ट्रैफिक एडवाइजरी। रथयात्रा रे भीड़ नियंत्रण पाई ट्रैफिक नियमावली जारी होइछि। पुलिस ADG दयाल गंगौवार एने सूचना देइछंती। पूरी रूट चार्ट को नहीं देले सूचना। चलित वर्ष अधिक भीड़र संभावना रहिछि तेनु ट्रैफिक कंट्रोल रूम रे वार रूम भली व्यवस्था रहिछि बोली पुलिस ADG दयाल गंगौवार सूचना देइछंती। भुवनेश्वर पटु आसुथिबा समस्त हालुका मोटर जानगुड़िक मालतीपाटपुर ब्रिज बाईदास नगर छक ग्रिड स्टेशन छक देई तालबणिया पटे निर्धारित जान रहणी स्थल पर्यंत जिबे। परवर्ती खबर ऑपरेशन सिंधु अधीन रे ईरान रु मोट 3154 जन भारतीय नागरिकों को भारत अणा जाइछि। काली संध्यारे ईरान रो मासहादरु 296 जन भारतीय एवं 4 जन नेपाली नागरिकों को नहीं एक विमान नुआ दिल्ली रे पहुंची।
परवर्ती खबर ओडिशा रे राउरकेला इस्पात कारखानार संप्रसारण पाई थिबा समस्यार समाधान पाई नुआदिल्ली ठारे एक बैठक अनुष्ठित होईछि। एथिरे केंद्र भारी शिल्प एवं इस्पात मंत्री एच.डी. कुमारस्वामी एवं केंद्र जनजाति व्यापार मंत्री जुएल ओरामको सह केंद्र मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जोग दैछन्ति। एही बैठक रे राउरकेला इस्पात कारखानार संप्रसारण नेइथिबा प्रतिबंधक गुड़िक उपरे आलोचना होइथिला। परवर्ती खबर पाकिस्तान गुप्तरे एक आणविक अस्त्र संयुक्त आंतर महादेशीय बालिस्टिक मिसाइल बा आईसीबीएम विकसित करुथिबा नै अमेरिकार गुइंदा संस्था माने रिपोर्ट दैछन्ति। एही मिसाइल अमेरिका पर्यंत मारक क्षमता रखिथिबा नै एही रिपोर्ट रे उल्लेख रहिछि। फॉरेन अफेयर्स पत्रिका रे प्रकाशित एक रिपोर्ट अनुसार भारतर ऑपरेशन सिंदूर पर चीन रो सहायता रे पाकिस्तान निजर आणविक अस्त्रागार को उन्नत करने को चेष्टा जारी रखिछि। भिडियोटी शेष पर्यंत देखिथिबारु धन्यवाद। जदि ए पर्यंत आपण माने भिडियोटी को लाइक करि नांती भिडियोटी को लाइक करि दियंतु, चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु, कमेंट माध्यम रे जानतु आपण मानकु आम भिडियो केमती लागिछि।